দশই মার্চ কলকাতা ব্রিগেডে তৃণমূলের ডাকা জনগর্জন সভার আয়োজন করা হয়েছে এই জনসভায় সফলতা করার জন্য নিঙ্গার স্টাফ ক্লাব প্রাঙ্গনে এক কর্মীসভার আয়োজন করা হয়েছিল এই কর্মীসভায় প্রধান বক্তা হিসাবে উপস্থিত ছিলেন আসানসোলের সাংসদ শত্রুঘ্ন সিনহা ও ভারতীয় ক্রিকেট দলের তথা টিএমসি নেতা কীর্তি আজাদ ঝা এ সভায় কীর্তি আজাদ ঝা উপস্থিত থাকলেও আসানসোলের সাংসদ শত্রুঘ্ন সিনহা উপস্থিত না হওয়ায় এলাকার সমর্থকদের অসন্তোষ দিয়েছে মঞ্চে বক্তব্য রাখতে গিয়ে কীর্তি আজাদ ঝা বলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী যে মোদী গ্যারেন্টির কথা বলেন এই গ্যারেন্টির কোন কথাই তিনি রাখেন না তিনি আরও বলেন চারশো টাকার গ্যাস সিলিন্ডার হাজার টাকা করে দিয়েছে মোদী সরকার সহ বেশ কিছু ইস্যু তুলে ধরেন তিনি हमसे ज्यादा राम को और कोई जानता होगा अगर सीतामहाना होती है तो राम को प्रताप भी उतना नहीं होता एकर और एक बीजेपी ते ज्वाइन करे अपना बीजेपी से क्या बोल रहे हैं सही ने क्या कहेंगे इतने साल पाला पोसा बड़ा किया और उसके बाद जो संगठन माँ होता है उसी को थप्पड़ मार उसी को किस तरीके से गाली लेकर के चले जाना ऐसे व्यक्ति को विश्वास कौन करेगा और वो पवन सिंह जो आए सामने उन्होंने इस प्रकार से क्या कहा जाए भद्दा भद्दी भद्दी गाना बंगाल के महिलाओं के बारे में माताओं के बारे में उन्होंने किया हुआ है तो वो भाग्य उनको मालूम था कि उनका हाल बुरा हो तो आप समझ सकते हैं कि क्या मानसिकता है भारतीय जनता पार्टी की आप ये देखिए कि जब भी शंकर का नाम होता है तो गौरी शंकर होता है लक्ष्मी नारायण होता है होता है ना लक्ष्मी लगती है नारायण से पहले राधा लगती है ना कृष्ण से पहले तो यहाँ पर भी तो सीता लगनी चाहिए राम के पहले तो जय सिया राम क्यों नहीं होता या जय सीताराम चाहिए है कि नहीं तो इनको महिलाओं से कोई लेना देगा